किसी जंगल में एक सुंदर सरोवर था। पानी बिल्कुल साफ और चारों ओर फूल पौधे थे। उसी जंगल में एक घमंडी और शरारती हाथी रहता था। हाथी जानवरों को सताता और उनका घर तोड़ देता। एक दिन हाथी को सरोवर मिला। वह उसमें कूदकर मस्ती करने लगा। हाथी रोज आता, जानवरों को भगाता और सरोवर के पेड़ पौधे नष्ट कर देता। हाथी ने सरोवर का पानी भी गंदा कर दिया था। वहां एक मगरमच्छ रहता था। हाथी रोज उसे पानी डालकर चिढ़ाता। एक दिन मगरमच्छ गुस्सा हो गया और उसने हाथी की सूंड पकड़ ली। हाथी छुड़ाने की कोशिश करता रहा, लेकिन हाथी हार गया और हाथी को घायल कर दिया। हाथी घायल हो गया और उसका घमंड टूट गया। सीख: घमंड हमेशा विनाश की ओर ले जाता है।